आदर आदाब अभिनंदन आभार। मैं मानस और स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से सफ़रनामा में। तो दोस्तों ये वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा धमाकेदार, एकदम एक्साइटिंग वीडियो आज आप लोगों के लिए फिर से लाया हूं। तो मैं खड़ा हूं एक बहुत बड़े वेयर हाउस में, जहां पे आप लोगों को घर से रिलेटेड, शादी से रिलेटेड, कन्यादान से रिलेटेड, गिफ्ट आइटम से रिलेटेड हर चीज़ आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाली है। मतलब मैं कहूँ इलेक्ट्रॉनिक फर्नीचर की पूरी रेंज, पूरा सेगमेंट बेसिकली आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाला है। फ्रिज, वॉशिंग मशीन, सोफ़ा, अलमीरा, जो कुछ भी आप लोगों को चाहिए A to Z हर चीज़ आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी और बहुत ही रीज़नेबल रेट में। मतलब यही चीज़ अगर आप मार्केट में लेने जाओ तो आप लोगों को लाखों रुपए की मिलेगी और यहाँ पे ये सारी चीज़ें हज़ारों में मिलती है दोस्तों। तो मैं एक बार फिर से आ गया हूँ बाबा कम्युनिकेशन पे, क्योंकि यहाँ की डील बहुत ही ज़बरदस्त होती है। ऐसी डील आप लोगों को पूरे हिंदुस्तान में कहीं पर भी नहीं मिलेगी और पूरा ब्रांडेड माल होता है। मतलब ऐसा नहीं कोई लोकल माल आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है, पूरा ब्रांड का होगा, गारंटी वारंटी होगी, सारी चीज़ें आप लोगों को एकदम जेन्युइन मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं एक बार फिर से यहाँ के ओनर से, जानते हैं सारी डिटेल्स और देखते हैं क्या क्या नया नया पैकेज होने वाला है। सारी डिटेल्स आप लोगों को बताता हूँ। तो दोस्तों मैं एक बार फिर से आ गया हूँ शोरूम के अंदर और यहाँ पे मिलते हैं संदीप सर से। हेलो सर, कैसे हैं आप? नमस्कार जी, मैं हूँ संदीप अग्रवाल। नमस्कार। आपको हमारे यहाँ मिलेगा एक छत के नीचे फर्नीचर, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड होम अप्लायंस, वो भी जी आपको दोस्तों पैकेज के अंदर। तो दोस्तों आपने बहुत सारे लोगों ने वीडियो पहले ही देखी होगी, तो नई नई अपडेट्स करने के लिए वीडियो हमारी बीच बीच में बनती रहती हैं। तो दोस्तों हमारे पास में पैकेज के रूप में फर्नीचर, इलेक्ट्रॉनिक, होम अप्लायंस की आइटम होती हैं। जैसे कि आपको होम अप्लायंस की आइटम चाहिए तो 11,000 रुपये का पैकेज हमारे पास मिलेगा। अगला पैकेज होता है 35,000 रुपये का, जिसके अंदर फ्रिज मिल जाएगा, आपको डबल बेड मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको अलमीरा मिल जाएगी, गद्दे, कुर्सी, टेबल, बर्तन 51 वगैरह, और आपको कुकर वगैरह, चूल्हे वगैरह काफ़ी आइटम मिल जाएंगे। दोस्तों नेक्स्ट पैकेज रहेगा वो 51,000 का रहेगा जी। तो दोस्तों मैं आपको पंपलेट्स दिखाता चलूं साथ साथ में। बिल्कुल जी। तो ये 11,000 वाला पैकेज रहता है, जिसके अंदर 17 सामान रहते हैं जो कि होम अप्लायंस के आइटम रहते हैं। ठीक है। अगला पैकेज 35,000 का रहता है, जिसके अंदर 21 आइटम रहते हैं जी। मोस्ट पॉपुलर पैकेज हमारा 51,000 रुपए का, 21 सामान, 61,000, 81,000, 1,11,000 में AC भी इंक्लूड रहेगा, 1,31,000। तो फर्नीचर और इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड हर चीज़ आप लोगों को एक छत के नीचे मिलने वाली है जी। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करते रहे, साथ ही साथ में जो और लोगों को भी ऑफर के बारे में जानकारी मिलती रहे। दोस्तों मोस्ट पॉपुलर पैकेज 51,000 का रहेगा, जिसके अंदर फ्रिज, LED, कूलर, डबल बेड, अलमारी, सोफा, प्लास्टिक की 4 कुर्सियां, सेंट्रल टेबल, 2 गद्दे, बेडशीट, तकियाओं के कवर, गैस चूल्हा, मिक्सी, प्रेस, बैग, घड़ी, इसके अलावा आपको 51 स्टील के बर्तन, फ्रिज की चौकी, बैठने वाली चौकी, इस टाइप से 21 आइटम का पैकेज रहेगा। मतलब मैं ये कहूँ लाखों का सामान जो है यहाँ पर 51,000 में आप लोगों को मिलने वाला है दोस्तों। तो काफी अच्छी डील बेसिकली आपके घर में शादी है या ब्याह है, या आपने कोई नया घर लिया या कोई फ्लैट लिया है और आपको समय की और पैसे की दोनों की बचत करनी है, तो आपको एक छत के नीचे सारा सामान मिल जाएगा। जो भी लोग वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को साथ के साथ शेयर करते रहें ताकि और भी लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। बिल्कुल। तो दोस्तों फ्रिज से शुरुआत करेंगे। पहले तो नोटिस पढ़ लें, यह फ्रिज सैंपल के लिए है, आपको फ्रिज फ्रेश पीस मिलेगा। कहने का मतलब आपको LG का, सैमसंग का, वनफुल का, वोल्टास का जो भी मिलेगा पीस मिलने वाला है, ब्रांड न्यू आपको मिलेगा। ठीक है। तो दोस्तों वनफुल का फ्रिज मिल जाएगा आपको, सैमसंग मिल जाएगा आपको, ठीक है दोस्तों, आपको LG मिल जाएगा, दोस्तों आपको वोल्टास मिल जाएगा, जो सा आपको चाहिए वो मिलने वाला है आपको। अलग अलग पैकेज में अलग अलग आइटम रखी जा रही है। ठीक है। दोस्तों जो भी आइटम होगी वो फ्रेश मिलेगी। जैसे फ्रिज की बात करें तो 5 साल 10 साल अलग अलग आइटम की अलग अलग वारंटी रहेगी। ठीक है। वारंटी आपको घर बैठे मिलेगी, चाहे आप पूरे हिंदुस्तान में कहीं से भी हैं। ठीक है। दोस्तों अगली आइटम है वॉशिंग मशीन, जो कि LG ब्रांड के मिल जाएगी, वनफुल मिल जाएगी, सैमसंग मिल जाएगी, वोल्टास मिल जाएगी, और भी कई ब्रांड मिल जाएंगे। 6.5 किलो, 7 किलो, 7.25 किलो सारी मिल जाएंगी, सारी वैरायटी। अगली आइटम दोस्तों होने जा रही है LED TV, जो कि 24 इंच, 32 इंच, इसके बाद में 40 इंच, 42, 42 इंच आपको मिल जाएगी, जो कि स्मार्ट, नॉन स्मार्ट दोनों में उपलब्ध होगी जी। दोस्तों अगला आइटम होगा कूलर, जो 3 फुट, 3.5 फुट और 4 फुट में रहेगा। अच्छा जी। 3 फुट, 3.5 फुट, 4 फुट में फाइबर बॉडी में भी मिल जाएगा। ठीक है। अगले बाद में इसके बाद में आइटम रहेगा दोस्तों इस टाइप से डबल बेड के डिजाइन मिलेंगे आपको, जो कि 50 से 100 डिजाइन हमारे पास में रहते हैं, मगर जगह की समस्या की वजह से हमने यहाँ पे थोड़े डिजाइन लगाए। नए डिजाइन के भी बेड्स आप लोगों को मिल जाएंगे, देख सकते हैं दोस्तों। इसके बाद में अगला आइटम रहेगा सोफा सेट। सोफा सेट के कलर, डिजाइन, वैरायटी आपको काफी तरह से डिफरेंट तरह की मिल जाएगी। आप स्पेस में देख पा रहे हैं, यहाँ पे स्पेस कम है इसलिए कम लगाए हुए हैं, मतलब सैंपल लगा रखे हैं जो भी हैं। सेंट्रल टेबल के डिजाइन भी आपको 100 प्लस मिल जाएंगे, 2 से 3 लगे हुए हैं वो मिल जाएंगे। इस टाइप से आपको वुडन टेबल मिल जाएगी। ओके, अरे वाह, वुडन टेबल मिल जाएगी। ये भी आपको, इसकी क्वालिटी की बात करें तो इसकी बहुत बेहतरीन क्वालिटी है, कैसे भी चल रहा है भाई साहब, ये देख लो,
तो कहने का मतलब ये है जैसे मतलब पूरी हैवी क्वालिटी के फर्नीचर आप लोग यहाँ पे मिलने वाले देख सकते हैं। सोफा सेट की आप बात करें तो ये भी काफी हैवी होने जा रहा है इस टाइप से। ये क्या बात है। इसको उठा के पटने का मकसद सिर्फ आपको कोई ड्रामाबाजी नहीं, हाँ कोई ड्रामाबाजी नहीं कि भाई मजबूती क्या होने जा रही है। जी। ये इसकी बिल्कुल ये देख सकते हैं आप लोग। कहने का मतलब ये है कि कोई भी किसी भी प्रकार की क्वालिटी से कोई कंप्रोमाइज नहीं है। फ्रिज की बात करें तो आपको इस टाइप से सील पैक आपको मिलेगा, बिल्कुल प्रॉपर्ली सील पैक आपको यहाँ से यहाँ तक देख सकते हैं। कोई भी सेकंड का माल, रिफर्बिश्ड माल आप लोगों को नहीं मिलेगा। लॉट का कोई भी कहानी हमारे पास में नहीं है, क्योंकि सेकंड का लॉट का जो आइटम रहते हैं जी वो हमारे पास में नहीं रखते। उसको चेक करने का तरीका भी बता देता हूँ। सीरियल नंबर उस पर होता है हर किसी आइटम पे, ये आप देख पा रहे हैं सीरियल नंबर है बिल्कुल। और कस्टमर केयर नंबर हर फ्रिज पे होता है। आप कस्टमर केयर फोन करके आप सीरियल नंबर बता के भी आप पता कर सकते हैं कि भाई ये आइटम सेकंड लॉट का या फैक्ट्री सेकंड तो नहीं है। हमारे पास में फैक्ट्री सेकंड नहीं होता। ठीक है। इस टाइप से सोफा सेट आपको वुडन क्वालिटी में मिल जाएंगे। ठीक है। इसकी क्वालिटी बहुत ज्यादा हैवी होती है। ये देख सकते हैं दोस्तों, क्या बात है। ये देख लीजिए, तो इस टाइप से आपको मिल जाएंगे बिल्कुल जी। ड्रेसिंग टेबल्स की बात करें तो ड्रेसिंग टेबल की काफी वैरायटी आपको हमारे पास में मिल जाएगी जी। गद्दे की बात करें तो गद्दे आपको 3 इंची 4 इंची 6 इंची तक आपको उपलब्ध हमारे पास में हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों। इसके बाद ड्रेसिंग टेबल के काफी डिजाइन और भी आपको इस टाइप से मिल जाएंगे। डिकोर ड्रेसिंग जिसे बोलते हैं, अलग अलग डिजाइन में आप लोगों को ड्रेसिंग टेबल की वैरायटी काफी मिलने वाली है यहाँ पर। ये देख लीजिए, जैसा आपको चाहिए आप ले लीजिए यहाँ पर। इस टाइप से काउंटर वाले जो डबल बेड हैं वो भी 50 से प्लस डिजाइन आपको हमारे पास में मिल जाएंगे दोस्तों। इसके बाद में आप देखें अलमारी की वैरायटी, तो अलमारी आपको वुडन मिल जाएगी। इसके अंदर कलर ऑप्शन काफी आपको मिल जाएंगे। ठीक है। बहुत सारे कलर ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इसके अंदर आपको लॉक वगैरह प्रॉपर्ली मिलेगा जी। बाहर भी लॉकर लगा हुआ है। ठीक है। इसमें 2 छोटी ड्रॉर होंगी, बड़ी सू ड्रॉर जिसे हम बोलते हैं। कलर ऑप्शन इसमें आपको मिल जाएगा। तो अलमीरा की बात करूँ तो अगर आप यही चीज लेने जाओ तो कम से कम 7 से 8 हजार रुपए की बाहर मार्केट में मिलती है, और यहाँ पे आप लोगों को कंप्लीट पैकेज काफी कम रेट में मिलने वाला है। इसकी बात करें तो मात्र 4000 रुपए की हमने सिर्फ 4000 की। क्या बात है। इस टाइप से आपको आयरन अलमारी मिल जाएगी। इसके अंदर भी कलर ऑप्शन आपको हमारे पास में मिल जाएगा। इसमें डबल लॉकर रहते हैं। क्वालिटी भी बहुत हैवी होने जा रही है बिल्कुल जी। इसके बाद में इसमें कलर ऑप्शन मिल जाएगा। इसी के अंदर आपको अगर ग्लासेस चाहिए तो ग्लास वाली अलमीरा भी हमारे पास में आपको ये मिल जाएगी, आपको ऑप्शन में मिल जाएगी इस टाइप से ग्लास वाली भी। ठीक है। इसके बाद में हाइड्रोलिक अलमारी आजकल बड़ी क्रेज में है। हाइड्रोलिक अलमारी ट्रिपल डोर वाली बिल्कुल जी मिल जाएगी। ये 4 डोर होते हैं, 1 2 3 4। इसमें ड्रेसिंग इंक्लूड रहता है। ओके। इस टाइप से इसमें 2 ड्रा छोटी वाली और एक सूट ड्रॉर वगैरह सारा इसमें कंप्लीट आपको ऑप्शन मिलेगा। ठीक है। जब आपको माल देंगे, अगर आप यूपी पूर्वांचल से हैं, आप पूर्वांचल से हैं या बिहार से हैं, बिल्कुल, तो आपको इस टाइप से प्रॉपर्ली माल पैक करके दिया जाएगा। ये जैसे कि मतलब इस तरह से पूरी पैकिंग करके आप भेजते हैं, माल जाएगा आपका। आप देख सकते हैं बबल रैप पूरा कर रखा है, कहीं से भी स्क्रैच डेंट टूट फूट की कोई दिक्कत नहीं आने वाली आप लोगों को। इसके अंदर आपको अगर देखें तो इसके अंदर जरा कैमरे को जूम करके दिखाएंगे तो इसमें जो है आप ये देखेंगे पन्नी के अंदर गत्ता है बिल्कुल जी। अच्छा, मतलब कि माल के ऊपर गत्ता लगाया गया है, डबल ट्रिपल प्रोटेक्शन हो गया। फिर इसके ऊपर टेप लगा के प्रॉपर्ली आपको माल देंगे, टूट फूट नहीं होगी बिल्कुल जी। इस तरह से देख सकते हैं। पूरा माल देखें तो काफी बिल्लों के डिजाइन हैं, कोई भी आप इसमें चूज कर सकते हैं। 5 डोर अलमारी की बात करें तो 5 डोर के अंदर आपको इस टाइप से ऑप्शन मिल जाएगा। अच्छा, ये मतलब फर्नीचर की काफी वैरायटी यहाँ पे मिल जाती है भैया के पास। देख सकते हैं 2 से 2.5 फुट गहरी ये रहती है। जैसा आपको चाहिए आप अपना पैकेज में करवा सकते हैं। 1 2 3 4 5 डोर रहती है ये। ठीक है। इसमें सूट ड्रॉर भी रहती है बिल्कुल जी। इसके बाद में अगली बात करें सिलाई मशीन के स्टॉक की, तो सिलाई मशीन का काफी स्टॉक हमारे पास में रहता है, सील बंद रखी हुई है। ठीक है सर। इसके बाद में सर दोस्तों सोफे के काफी डिजाइन मिल जाएंगे। सोफे का वुडन आपको मैं पहले दिखा चुका हूँ जी। इसके बाद में दोस्तों आपको गैस चूल्हा है, कुकर है, पंखे हैं बिल्कुल, मिक्सी वगैरह में आपको देखो 24 मंथ वारंटी, डोर स्टॉप सर्विस। ठीक है। 35 ईयर पुरानी कंपनी रहेगी। पूरा ब्रांडेड सामान यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा, देख सकते हैं। ऐसे ही ये लेजर का आप देख पा रहे होंगे तो प्रेस का कहानी है। ऐसे ही पंखे की आप देखेंगे तो 24 मंथ की वारंटी आपको यहाँ पे मिलेगी बिल्कुल जी। कहने का मतलब कोई आइटम नॉन ब्रांडेड नहीं है। जैसे आप देख पा रहे हैं घड़ियाँ, वारंटी गारंटी, ये घड़ियाँ बिल्कुल प्रॉपर्ली साइज पूरा रहेगा। ठीक है। ऐसे ही आप देख पा रहे हैं आगे 51 स्टील के बर्तन वाली है, तो इसमें भी क्वालिटी बहुत हैवी रहती है बिल्कुल जी। देख सकते हैं दोस्तों, इसको अभी कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को। इसकी आवाज देख के ही बता रहे होंगे। दूसरा बात, गिरने के बाद में अगर हल्की रहती है, अगर चीज कहा जाए तो क्वालिटी वाला पूरा माल आप लोगों को मिलेगा। देख सकते हैं कहीं से कुछ भी दिक्कत नहीं हुई इस बर्तन में। इसके बाद में आपको बेडशीट्स के काफी कलर, काफी डिजाइन आपको हमारे पास में उपलब्ध रहते हैं। ठीक है। इसके बाद अगर एसी की बात करें तो यहाँ स्टॉक में हमने 1 फुल लगा रखा है, बाकी पीछे गोडाउन के अंदर मिल जाएगा आपको। अच्छा, तो आपको 1 फुल, वोल्टास और लॉयड, 3 ब्रांड के, तीनों ब्रांड के एसी मिल जाएंगे जो कि आपको सेपरेट और विंडो दोनों चीज में आपको
हमारे पास उपलब्ध हो जाएंगे। ठीक है। इस टाइप से बैठने के चौकी वगैरह और भी काफ़ी आइटम्स, छोटे छोटे आइटम जो रहते हैं वो सब आपको हमारे पास में मिल जाएंगे। स्पीकर वगैरह होते हैं, बिल्कुल जी, कुकर वगैरह हैं, ट्रॉली बैग वगैरह हैं, यानी काफ़ी सारी वैरायटी आपको हमारे पास में मिल जाएगी। तो दोस्तों दुकान खुलने का समय सुबह 10 बजे से शाम को 7 बजे रहेगा। 2 काउंटर जो आप देख पा रहे हैं दोनों व्हाट्सएप पे हैं, किसी कारण से फ़ोन नहीं लग पाता तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी मैसेज डाल सकते हैं। दोस्तों अगर आप पूर्वांचल से हैं, बिहार से हैं तो 10 से 12 हज़ार में ट्रांसपोर्ट उपलब्ध हो जाएगा। आप दिल्ली एनसीआर या कहीं और से भी हैं 10 से 12 रुपये किलोमीटर, दिल्ली को छोड़ के, दिल्ली का चार्ज कुछ ज़्यादा होता है जी, 10 से 12 रुपये प्रति किलोमीटर में गाड़ी आपको मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों पेमेंट मोड किसी भी मोड में पेमेंट कर सकते हैं, बशर्ते चेक छोड़ के, चेक से पेमेंट नहीं होगी। चेक से दो पेमेंट होगी तो चेक जब तक क्लियर नहीं होगा तब तक नहीं दे पाएंगे। जिन लोगों को पैसे का इशू है वो फाइनेंस भी करा सकते हैं, फाइनेंस सुविधा उपलब्ध है। दोस्तों हमारा फेसबुक पेज है बाबा कम्युनिकेशन। नई नई अपडेट्स के लिए पेज को फॉलो कर लें जी। धन्यवाद। तो दोस्तों ये आपने पूरी डील देखी, एक से एक आप लोगों को डील्स, पैकेज वगैरह, और कितना ज़बरदस्त आप लोगों को यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाता है। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स पे, फर्नीचर पे, सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएगी। मतलब आप ये मान लो आपको एक छत के नीचे सारा सामान मिल जाएगा, आप लोगों को कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। घर को सजाने के लिए, गिफ्ट आइटम देने के लिए सब कुछ मिल जाने वाला है यहाँ पर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी, पसंद आई होगी, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ हम आप लोगों के लिए लाते रहते हैं यार। अगर पसंद आती है तो एक लाइक कर दिया करो, कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है। और जो भी मेरे चैनल पर नए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई, एक लाल कलर का बटन होता है उसको दबा दो, उसके बगल में घंटी का ऑप्शन होता है तो टन करके उसको मार दीजिए। तो अभी फिलहाल इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, सावधान ना करिए और यूं ही मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सफरनामा। धन्यवाद।